अस्सलाम वालेकुम और रिव्यूज़पीके में खुशामदीद। मेरा नाम आमिर है और ये है सैमसंग गैलेक्सी A02s जो कि सैमसंग की तरफ से एक एंट्री लेवल डिवाइस है। और हमारी आज की वीडियो में हम आपको देंगे इसका अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस और एक क्विक रिव्यू ताकि आप फैसला कर सकें कि क्या ये फ़ोन आपके लिए है कि नहीं। पाकिस्तान में इस फ़ोन के 2 वेरिएंट्स लॉन्च हुए हैं, 3 GB रैम 32 GB स्टोरेज जो कि 20,000 रुपये का है, और हमारा आज का डिवाइस 4 GB रैम 64 GB स्टोरेज जो कि 24,000 रुपये का है। और Galaxy A02s के साथ आपको जोंग का 12 GB डेटा भी फ्री मिलता है। फ़ोन के हाईलाइटेड फीचर्स हैं बड़ी बैटरी और फास्ट चार्जिंग। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, बॉक्स खोलते ही सबसे ऊपर एक फोल्डर है जिसके अंदर एक क्विक स्टार्ट गाइड है और कुछ वारंटी इंफॉर्मेशन है। फ़ोन के साथ कोई प्रोटेक्टिव केस नहीं आता और ना ही कोई प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर है। आगे बढ़ें तो ये रहा Galaxy A02s का हैंडसेट। इसे अनरैप कर लेते हैं। हमारा आज का डिवाइस इस रेड कलर में है जो कि वाकई बहुत खूबसूरत है। फ़ोन में आपको थोड़ा वज़न भी महसूस होगा। यहाँ 196 ग्राम वज़न है बड़ी बैटरी के बायस। अब आगे बढ़ें तो बॉक्स में कुछ और भी चीज़ें दी गई हैं। सैमसंग की 15 वॉट की अडेप्टिव फास्ट चार्जिंग पावर ब्रिक, एक USB Type-C केबल और एक हैंड्स फ्री हेडसेट। अब क्योंकि Galaxy A02s सैमसंग की तरफ से एक एंट्री लेवल डिवाइस है तो यहाँ बिल्ड पूरी प्लास्टिक की है। बैक पे मैट फिनिश है, लेकिन ये वो सैटिन टाइप की फिनिश नहीं है बल्कि एक रिच पैटर्न है जिसे बारीक बारीक लकीरों से बनाया गया है। बैक पे ये जियोमेट्रिक पैटर्न वाली डिज़ाइन है और इसका लुक मुझे बहुत ही पसंद आया है। फ़ोन की हैंड फील मुझे अच्छी लगी। इसकी कर्व्ड एजेस फ़ोन को उठाने में कंफर्टेबल बनाती हैं और इस फ़ोन में बड़ी बैटरी होने की वजह से थोड़ा वज़न भी है तो ये फ़ोन हाथ में सॉलिड फील होता है। यहाँ कोई गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन नहीं है तो आपको फौरी इस पे एक स्क्रीन प्रोटेक्टर लगाना होगा। और जहाँ तक बात है पायदारी की, तो प्लास्टिक ड्रॉप्स और फॉल्स को ग्लास से बेहतर बर्दाश्त करता है। फ़ोन की वॉल्यूम कीज़ और पावर बटन राइट साइड पे दिए गए हैं, जबकि लेफ्ट वाली साइड पे इसकी सिम ट्रे है और यहाँ आपको फुल ड्यूल सिम एक्सपेंशन मिलती है, तो 2 सिम और एक माइक्रो SD कार्ड सब एक साथ लग सकते हैं। और नीचे वाली तरफ है एक हेडफोन जैक, माइक, USB Type-C पोर्ट और एक स्पीकर ग्रिल। एक बात ध्यान में रखें कि यहाँ कोई फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं दिया गया है, तो आपको इस फोन को या पिन या फिर फेस अनलॉक के साथ इस्तेमाल करना होगा। अब आ जाएं इस फोन के डिस्प्ले पे, तो Galaxy A02s में है एक 6.5 इंचेस का बड़ा PLS IPS डिस्प्ले जिसका रेजोल्यूशन HD+ 720p रखा गया है, यानी कि 720x1600, जहां पिक्सल डेंसिटी 270 ppi बनती है। डिस्प्ले में कोई होल पंच कटआउट नहीं है। यहाँ एक ड्यू ड्रॉप स्टाइल नॉच दी गई है। अब इस फोन के प्राइस पॉइंट पे आपको ज्यादातर फोन्स में 720p डिस्प्ले ही मिलेंगे, और जहां 720p यकीनन 1080p रेजोल्यूशन जितना क्रिस्प तो नहीं होता। डेली यूसेज में मैंने आज तक कभी नोटिस नहीं किया कि मेरा एक्सपीरियंस वीडियोस देखते हुए या फिर गेमिंग करते हुए किसी तरीके से भी खराब हुआ हो। इनफैक्ट मैं अपना Note 20 Ultra भी अक्सर औकात 720p रेजोल्यूशन पे चलाता हूँ। इसके साथ साथ एक 720p डिस्प्ले आपके फ़ोन के प्रोसेसर और बैटरी पे भी कम लोड डालता है, जिसकी वजह से अमूमन 720p डिस्प्ले और बड़ी बैटरी वाले फ़ोन्स बैटरी लाइफ भी बहुत अच्छी देते हैं। अब अगर बात करें इस फ़ोन के स्पेसिफिकेशंस और इंटरनल्स की, तो यहाँ क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 450 चिपसेट है जिसके साथ Adreno 506 GPU है। अगेन बहुत ही एक एंट्री लेवल किस्म की कॉन्फ़िगरेशन है। अब ये स्नैपड्रैगन 450 पिछले साल का एंट्री लेवल चिपसेट है, जिसकी सिर्फ एक अपसाइड ये है कि इसमें एक ऑक्टा-कोर प्रोसेसर है, यानी कि इसमें 8 कोर्स हैं। तो एवरेज फ़ोन यूज़ की हद तक इससे काम हो जाएगा, लेकिन अगर आप एक गेमर हैं या आपको अपने फ़ोन की कोर परफॉर्मेंस से बहुत फ़र्क पड़ता है तो ये फ़ोन आपके लिए बिल्कुल नहीं है। ये फ़ोन उन लोगों के लिए है जिनका फ़ोन यूसेज बहुत ही एवरेज टाइप का है, व्हाट्सएप करते हैं, फेसबुक इस्तेमाल करते हैं, मूवीज देखते हैं, वो चीज़ें ये फ़ोन हैंडल कर लेगा। अगर आप एक कैजुअल गेमर हैं तो वहाँ भी गुजारा हो जाएगा, लेकिन PUBG जैसी गेम्स इस फ़ोन पे बिल्कुल लो सेटिंग्स पे चलेंगी। सैमसंग के एंट्री लेवल फ़ोन्स में कभी भी पावरफुल प्रोसेसर्स नहीं डाले जाते क्योंकि उनके फ़ोन्स की ब्रांड वैल्यू ज़्यादा है। सैमसंग एक बड़ा ब्रांड नेम है और वो ये बात जानते हैं कि ज़्यादातर लोग जो उनके फ़ोन्स खरीदते हैं वो सैमसंग के नाम की वजह से खरीदते हैं, और यही वजह है कि अक्सर औकात अगर किसी को गिफ्ट देने के लिए फ़ोन चाहिए होता है तो वो सैमसंग जैसा ब्रांड प्रेफर करते हैं बनिस्बत किसी चाइनीज़ ब्रांड के। आगे बढ़ के अगर बात करें इस फ़ोन के इंटरफेस की, तो Galaxy A02s पे Android 10 है जिस पे सैमसंग की अपनी One UI 2.5 लगी हुई है। ये इस फ़ोन का एक प्लस पॉइंट है क्योंकि सैमसंग के बजट और मिड रेंज फ़ोन्स में भी आपको उसी टाइप का एक्सपीरियंस मिलता है जो हम सैमसंग के फ्लैगशिप फ़ोन्स में देखते हैं। तो आपको काफ़ी सारे वो फीचर्स और ऑप्टिमाइजेशंस और सैमसंग की R&D के फ़वाइद मिल जाते हैं जो कि सैमसंग अपने फ्लैगशिप फ़ोन्स के लिए डेवलप करता है। स्टॉक एंड्रॉयड के अलावा सैमसंग की One UI एंड्रॉयड फ़ोन्स के बेहतरीन इंटरफेसेस में समझी जाती है।
अब आ जाते हैं Galaxy A02s के सबसे मेन सेलिंग पॉइंट पे, और वो है इसकी बैटरी साइज और चार्जिंग सेटअप। यहाँ 5000 मिली एम्प आवर की बड़ी बैटरी दी गई है और साथ में है 15 वॉट की सैमसंग अडेप्टिव फास्ट चार्जिंग। अगर चार्जिंग टाइम की बात करें तो ये फोन एम्प्टी से फुल चार्ज में 2.5 से 3 घंटे लगाएगा, लेकिन क्योंकि इस फोन में एक 720p डिस्प्ले है और एक लो पावर प्रोसेसर लगाया गया है, इस फोन की बैटरी लाइफ बहुत ही अच्छी है। एक चार्ज पे ये फोन ज्यादातर लोगों के लिए 1 से 1.5 दिन बहुत आराम से निकालेगा। और अगर अच्छी बैटरी लाइफ आपके लिए एक प्रायोरिटी है, आप एक स्टूडेंट हैं या फिर आप ट्रैवल बहुत करते हैं या अपने फ़ोन पे बहुत ज़्यादा मूवीज़ देखते हैं, तो वहाँ Galaxy A02s आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब अगर बात करें कैमरास की, तो यहाँ एक ट्रिपल कैमरा है और एक बार फिर बिल्कुल एंट्री लेवल सेटअप है। 13 मेगापिक्सल का f2.0 एपर्चर वाला मेन कैमरा है, 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर है, और आगे वाली तरफ 5 मेगापिक्सल का f2.2 एपर्चर वाला सेल्फी शूटर है। फ्रंट और बैक कैमरास की मैक्सिमम वीडियो रेजोल्यूशन 1080 एट 30 फ्रेम्स पर सेकंड है। अब जाहिर है इतने एंट्री लेवल कैमरा सेटअप से इमेजेस भी बहुत ही बेसिक क्वालिटी की आती हैं, लिमिटेड रेजोल्यूशन, कम डायनामिक रेंज और काम चलाओ कलर रिप्रोडक्शन। बस यहाँ एक छोटा सा प्लस पॉइंट है सैमसंग की वो R&D जिसका हमने पहले जिक्र किया था। तो Galaxy A02s भी उसी राह पे चल रहा है जिसपे हमने इससे पहले सैमसंग के एंट्री लेवल फोन्स देखे हैं, यानी कि एक बिल्कुल ही लिमिटेड किस्म की स्पेक शीट, साथ में बड़ी बैटरी, फास्ट चार्जिंग और सैमसंग का ब्रांड नेम। ये फोन्स मास मार्केट के लिए डिजाइन होते हैं, जहां एंड यूजर को फर्क नहीं पड़ता कि उसके फोन में कौन सा प्रोसेसर है या डिस्प्ले का रेजोल्यूशन कितना है या कैमरा कितने मेगापिक्सल का है। इस टाइप के यूजर के लिए बैटरी लाइफ, यूजर इंटरफेस एक्सपीरियंस और ब्रांड नेम ज्यादा मायने रखते हैं। इसके साथ साथ ये बात भी याद रखें कि जब आप एक सैमसंग का फोन खरीदते हैं तो आप उसके ब्रांड के भी पैसे दे रहे हैं। ये एक रियलिटी है कि सैमसंग इस वक्त ज्यादातर चाइनीज ब्रांड से एक बड़ा नाम है और ऑब्वियसली ये चीज भी फोन की कीमत में शामिल होती है। तो अगर आपके Galaxy A02s के बारे में कोई सवालात हैं या फिर कोई राय है, उसे कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें। मैं हर हफ्ते 3 से 4 नई वीडियोस लेके आता हूं। वीडियो पसंद आई हो तो इस पर लाइक देना ना भूलिएगा। चैनल को सपोर्ट करने के लिए इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही, देखने का बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।